यार 35 की स्पीड है फिर भी कॉन्फिडेंस जीरो क्यों? इतना टाइम दे रहे हो, इतनी मेहनत और रिजल्ट क्या? वही डर। सुनो, प्रॉब्लम तुम्हारी स्पीड नहीं है, सच बता रहा हूँ। प्रॉब्लम है कि तुम प्रैक्टिस रियल एग्जाम के पैटर्न पे नहीं कर रहे हो। जब तक एसएससी टियर 2 जैसा इंटरफेस, वही प्रेशर, वही पैसेज लेंथ फील नहीं होगा, कॉन्फिडेंस आएगा ही नहीं। इसीलिए formready.online पे आओ। हम तुम्हें देते हैं एग्जैक्ट एसएससी टियर 2 सिमुलेशन, सेम टू सेम। प्रैक्टिस फ्री है, पर जो रिजल्ट मिलेगा ना, वो रियल होगा। कॉन्फिडेंस बूस्ट चाहिए? देर मत करो, अभी formready.online पे जाओ और शुरू करो। लाइक, शेयर और सेव जरूर करना।